Hello everyone, welcome to Ada 24/7 ର ଲାଇଭ ସେସନକୁ ମୁଁ ବିଭୁତି ଦାସ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି। ଆଣ୍ଡ ଆଜି ଆମେ ଓଡ଼ିଶା ଜିକେର ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ସେଟଅପ୍ କଥା ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଆଣ୍ଡ ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ସେଟଅପ୍ର କିଛି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ MCQ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବି। ଆଣ୍ଡ ଯେଉଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ସ କି ଆପଣଙ୍କର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ବହୁତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ। ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଟୁ ଅଲ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ସିଲି, ରିନା ଆଣ୍ଡ ସୁଜତା। ଇନ୍ ୟୋର୍ ଡ୍ରିମ୍, ଆଚ୍ଛା ଭେରି ଗୁଡ୍, ଇନ୍ ୟୋର୍ ଡ୍ରିମ୍ ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଯୁଧିସ୍ଥିର, ସୁଜତା, ହିମାଂଶୁ, ପ୍ରତ୍ୟୁଷ ଆଣ୍ଡ ଅଲ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଯେଉଁମାନେ ମୋତେ ଲାଇଭ୍ ଶୁଣୁଛନ୍ତି, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଟୁ ଅଲ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଚାଲନ୍ତୁ ସେସନ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଆଣ୍ଡ ଆଜିର ମୋଟିଭେସନାଲ୍ କୋଟ୍ ଆଜି ହିଁ ରହିବ, ଏଇ ମୋଟିଭେସନାଲ୍ କୋଟ୍ଟା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ପକ୍କା ରହିବ। ଏଇଟା ବି, ଇଫ୍ ୟୁ ୱାଣ୍ଟ ଟୁ ଲାଇଭ୍ ଏ ହାପି ଲାଇଫ୍, ଟାଏ ଇଟ୍ ଟୁ ଏ ଗୋଲ୍, ନଟ୍ ଟୁ ପିପୁଲ୍ ଅର୍ ଥିଙ୍ଗସ୍। ଓକେ, ତ ଯଦି ଜୀବନଟା ଖୁସି ରହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ମନ ରଖିବା ଦରକାର ପିଲାମାନେ। ଆପଣଙ୍କୁ ଜୀବନରେ ଶାନ୍ତିରେ ବା ଖୁସିରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ବଞ୍ଚିବାର ଅଛି, ଗୋଟେ ସୁଖ ଜୀବନକୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ଅତିବାହିତ କରିବାର ଅଛି, ତାହେଲେ ଆପଣ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର ଆପଣଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କ ଗୋଲ୍ ସହିତ ଟାଇପ୍ କରିବାର ଅଛି। ଆପଣଙ୍କ ଗୋଲ୍ କ'ଣ, ଆପଣ ଲକ୍ଷ୍ୟ କ'ଣ, ତାକୁ ତା ସହିତ ଟାଇପ୍ କରନ୍ତୁ, ଆଗକୁ ବଢ଼ନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ, 100% ସକ୍ସେସ୍ ମିଳିବାଟା ମିଳିବ। ଓକେ, ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣା ସେଠୀ, ଶ୍ରୀ, ଜ୍ୟୋତିରେଖା, ପ୍ରତ୍ୟୁଷ, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ପିଲାମାନେ, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆଶା କରିବି ମୋଟିଭେସନାଲ ଥଟ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ବହୁତ ମୋଟିଭେଟ୍ କରିଥିବ। ଆଡ଼ା ଷ୍ଟୋର୍ରେ ଏସବୁ ବେଚ୍ ମଧ୍ୟ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି, ଯଦି ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଏସବୁ ବେଚ୍କୁ ଏନ୍ରୋଲ୍ କରିବା ପାଇଁ Y281 Y281 ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ୟୁଜ୍ କରିକି ଏନ୍ରୋଲ୍ କରିପାରିବେ। ଆଣ୍ଡ OSSC CGL ବେଚ୍ ମଧ୍ୟ ଆଡ଼ା ଷ୍ଟୋର୍ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି, ଆଣ୍ଡ ଏଜ୍ ୟୁଜୁଆଲ୍ ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ୟୁଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମା ଭୁଲିବେନି, Y281 ପ୍ରମୋକୋଡ୍। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ ଆପଣ ଅନ୍ଗୋଇଂ ଅପକମିଂ ସବୁ କୋର୍ସେସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଓଡ଼ିଆ ସେଟ୍ ଏକ୍ସାମ୍ ମହାପେକ୍ରେ ପାଇବେ। ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ତ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ୟୁଜ୍ କରିବେ Y281, Y281 ହିଁ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ହେବ। OPSC ଏସ୍ର ବୁକ୍ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବୁକ୍, Y281S ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ୟୁଜ୍ କରି ଆପଣ ବୁକ୍କୁ ଯଦି ଏନ୍ରୋଲ୍ କରନ୍ତି, ଫ୍ଲାଟ୍ 22% ଆପଣ ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ମିଳିବ ପିଲାମାନେ, କାହିଁକିନା ଗ୍ରାଣ୍ଡ ବୁକ୍ ଫେୟାର ଅଫର୍, ଫ୍ଲାଟ୍ 22% ଅଫ୍ ୟୁଜ୍ ମାଇ ପ୍ରମୋକୋଡ୍ Y281S। ଓକେ, ଲାଷ୍ଟ ଏସ୍ ୟୁଜ୍ କରିବେ। ଏପ୍ରିଲ୍ର ଅଫର୍ ପିଲାମାନେ, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ କହିବା ଫ୍ଲାଟ୍ 17% ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ମିଳିବ, ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ତ ଜାଣିଛ, ପ୍ରମୋକୋଡ୍ ୟୁଜ୍ କର Y281 ଆଣ୍ଡ ଫ୍ଲାଟ୍ 22% ଆପଣ ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ପାଉ। ଓକେ, କ୍ଲିୟର, ସେସନ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବା ପିଲାମାନେ, ସେସନ୍କୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେବା। ଆଣ୍ଡ ସେସନ୍ର ଫାଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆପଣଙ୍କ ଆଗରେ ଅଛି, ଆଣ୍ଡ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ କହିବେ। ୱେନ୍ ୱାଜ୍ ଓଡ଼ିଶା ମେଡ୍ ଇନ୍ ଟୁ ସେପାରେଟ୍, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ କହିବା ପ୍ରୋଭିନ୍ସ। ଓକେ, କେବେ ପିଲାମାନେ ଓଡ଼ିଶା ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା ମିଳିଥିଲା ପିଲାମାନେ, କହିପାରିବ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା? କ୍ଲିୟର, ଯଦି କହିବେ ପିଲାମାନେ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା? ଯଦି ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା, ଯଦି ଆନ୍ସର୍ କହିବେ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା, ଯଦି କହିବେ ସମସ୍ତେ ଲିଙ୍କକୁ ଟିକେ ସେୟାର କରିବେ ପିଲାମାନେ, ଲିଙ୍କକୁ ଟିକେ ସେୟାର କର। ଓକେ, ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଫାଷ୍ଟ ଏପ୍ରିଲ, ଓକେ, ଫାଷ୍ଟ ଏପ୍ରିଲ କେବେ 1936 ଓଡ଼ିଶାକୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା କେବେ ମିଳିଥିଲା ପିଲାମାନେ? ନା, ଫାଷ୍ଟ ଏପ୍ରିଲ 1936। ଓକେ, ତ ଆମେ ଯଦି କହିବା ଏପ୍ରିଲ 1 ତାରିଖ ଦିନ 1936 କ'ଣ କରାଯାଇଥିଲା? ନା, ଓଡ଼ିଶାକୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା ମିଳିଥିଲା ପିଲାମାନେ। ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର, ବୁଝିପାରିଲ? ଇଏ ସମୟ ଯେଉଁଟାକି ଆମେ ରିସେଣ୍ଟ ଆମେ ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରିଛେ, ଉତ୍କଳ ଦିବସକୁ ଆମେ ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରିଛେ, ଯେଉଁଟାକି ଓଡ଼ିଶା ଦିବସ ହିସାବରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରିଛେ। କ୍ଲିୟର, ଓଡ଼ିଶାର ଫାଉଣ୍ଡେସନ୍ ଡେ କେବେ ଆସେ? ନା, ଏପ୍ରିଲ 1 ତାରିଖ ଆସେ। ନେକ୍ସଟ, ଯଦି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଲା, ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇ ଆର୍ଟିକଲ ଗୁଡ଼ାକ ଉପରେ ସଚିନ ସାର୍ କହିଥିବେ, ଷ୍ଟେଟ୍ର ଆର୍ଟିକଲ ଗୁଡ଼ାକ ଉପରେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ବି ଡିସ୍କସନ୍ କରି ରଖେ ଟିକେ, ଆଣ୍ଡ ଏଇଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ସ ବି ଆସିପାରେ। ଓକେ, ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ମଧ୍ୟ ଆସିପାରେ। କ୍ଲିୟର, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଆର୍ଟିକଲ୍ସ ଅଫ୍ ଦ କନ୍ଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ଡିଲ୍ସ ୱିଥ୍ ଦ କ୍ରିଏସନ୍ ଅଫ୍ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଆଣ୍ଡ ବାଇକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ ବାଇ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍? ଓକେ, ତ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଆଣ୍ଡ ବାଇକାମେରାଲ୍ ଯେଉଁ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ଟା ପିଲାମାନେ କୋଉ ଆର୍ଟିକଲ୍ ଇଣ୍ଡିକେଟ୍ କରେ, ବା କୋଉ ଆର୍ଟିକଲ୍ ୱାଇଜ୍ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା, ବା କୋଉ ଆର୍ଟିକଲ୍ଟା ଆମକୁ ସୂଚାଉଛି ଯେ କ'ଣ ନା ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଆଣ୍ଡ ବାଇକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ କଥା, ଯଦି ଆନ୍ସର୍ କହିବେ। ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଆର୍ଟିକଲ୍ ଅଫ୍ ଦ କନ୍ଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ ଡିଲ୍ସ ୱିଥ୍ କ୍ରିଏସନ୍ ଅଫ୍ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଆଣ୍ଡ ବାଇକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ ବାଇ ଦ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ ବାଇ ଦ ଷ୍ଟେଟ୍? ଓକେ, ତ ଆମକୁ କହିପାରିବେ ପିଲାମାନେ କୋଉ ଆର୍ଟିକଲ୍ ଅଣ୍ଡରେ ଯେଉଁ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେସନ୍ଟା ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍ଟା ଆଣ୍ଡ ବାଇକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍ଟା ଆସେ ପିଲାମାନେ? ସୁନିତା ମୁର୍ମୁ, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ସୁନିତା, ଭେରି ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଆନ୍ସର୍ କହିବେ, କହିପାରିବ ଅଣ୍ଡର ହ୍ୱିଚ୍ ଆର୍ଟିକଲ? ଆର୍ଟିକଲ୍ 177, ଇଏ ଆମେ କହିବା ଆର୍ଟିକଲ୍ 175, ଇଏ ଆମେ କହିବା ଆର୍ଟିକଲ୍ 169, ଇଏ ଆମେ କହିବା ଆର୍ଟିକଲ୍ 174। ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର ଅଣ୍ଡର ହ୍ୱିଚ୍ ଆର୍ଟିକଲ, ତ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବା ଦରକାର ପିଲାମାନେ। କ୍ଲିୟର, ନା ଅଣ୍ଡର ଆର୍ଟିକଲ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବା ଦରକାର, ଅଣ୍ଡର ଆର୍ଟିକଲ୍ 169। ଓକେ, ଦ ଷ୍ଟେଟ୍ ହେଭିଂ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଚର୍, ଆଣ୍ଡ ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣି ରଖିବା ଦରକାର ୟୁନିକାମେରାଲ୍ ଆସିଲେ କ'ଣ ହେବ ପିଲାମାନେ? ନା, କେବଳ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ୍ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଥିବ, ଅଲରେଡି ସାର୍ କହିଥିବେ ବି, ଯେହେତୁ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ୍ କାଉନସିଲ୍ ଯେଉଁଟା କି ନଥିବ ତାକୁ ଆମେ ୟୁନିକାମେରାଲ୍ କହୁଛନ୍ତି। ବାଇକାମେରାଲ୍ ଆମେ କାହାକୁ କହିବା? ନା, ବୋଥ୍ ଯଦି ଆମେ କହିବା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ୍ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଥିବ ଆଣ୍ଡ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ୍ କାଉନସିଲ୍ ଥିବ ତାକୁ ଆମେ ବାଇକାମେରାଲ୍ କହୁଛନ୍ତି।
ଓଡ଼ିଶାର ଯଦି ଆମେ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯେଉଁଟାକି ୟୁନିକେମେରାଲ ଆସେ ପିଲାମାନେ, ଓଡ଼ିଶାର ଲେଜିସ୍ଲେଚର ହେଉଛି ୟୁନିକେମେରାଲ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଆସେ ଓଡ଼ିଶାର। ଆଣ୍ଡ ଯଦି ଆମେ କହିବା ଏଇ ଯେଉଁ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ କାଉନସିଲ ବା ଆମେ କହିବା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିଟା କେଉଁ ଆର୍ଟିକଲ ଅଣ୍ଡର ଆସେ ନା ମନେ ରଖିବା ଅଣ୍ଡର ଆର୍ଟିକଲ 169 ଆର୍ଟିକଲ ଆସେ ପିଲାମାନେ, ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର। ଓଡ଼ିଶାର ଯଦି ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଆସେ, ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ ଲେଜିସ୍ଲେଚର ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା ୟୁନିକେମେରାଲ ଆସେ, ହେଲା। ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ ଲେଜିସ୍ଲେଚରଟା କ'ଣ ୟୁନିକେମେରାଲ, ବାଇକେମେରାଲ ନୁହଁ। ଆମର କ'ଣ ନା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ କାଉନସିଲ ନାହିଁ, କେବଳ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଛି ଆମର। ଓକେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆସିଲା, ଆଫ୍ଟର ଇଣ୍ଡିଆସ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଦ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱାଜ ଇଲେକ୍ଟେଡ ଫର ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇଣ୍ଡିଆସ। ଆଚ୍ଛା, ତ ଓଡ଼ିଶାକୁ ଆମେ ଯଦି କହିବା ପିଲାମାନେ, ତ ଓଡ଼ିଶା ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଜାଣିଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶାକୁ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରାଜ୍ୟର ମାନ୍ୟତା ମିଳିଥିଲା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏପ୍ରିଲ 1936। ଆଣ୍ଡ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା କେବେ ନା 1947 ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ହେଇଥିଲା। କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଦେଲା ଆଫ୍ଟର ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ, ଓକେ ଆଫ୍ଟର ଇଣ୍ଡିଆସ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱାଜ ଇଲେକ୍ଟେଡ ଫର ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିଟା କେବେ ଇଲେକ୍ଟ ହେଇଥିଲା, 47 ନା 49 ନା 50 ନା 52। ଯଦି ଆନ୍ସର କହିବେ, ଦେଖ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆନ୍ସର କିଏ କହୁଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱାଜ ଇଲେକ୍ଟେଡ ଫର ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍। ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିଟା କେବେ ଇଲେକ୍ଟ ହେଇଥିଲା, 1947 ନା ଆମେ କହିବା 1949, 1950 ନା 1952। ତ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବ, ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆନ୍ସର କ'ଣ ହବ ନା 1952 ଆନ୍ସର ହବ 1952। ଓକେ, ଆଫ୍ଟର ଇଣ୍ଡିଆସ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ, ଓକେ, ଦ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱାଜ ଇଲେକ୍ଟେଡ୍ ବାଇ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇନ୍ 1952। ତ ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର, ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିଟା କେବେ ଇଲେକ୍ଟ ହେଇଥିଲା ନା ମନେ ରଖିବା ଦରକାର 1952। ଅଲ୍ କ୍ଲିୟର, ବୁଝିପାରିଲେ ଆନ୍ସର ହବ 1952, ଯେଉଁଟାକି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ହବ, ହେଲା। କ୍ଲିୟର, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆସିଲା, ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ ଇନ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା, ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଛି, ତ ଓଡ଼ିଶାର ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ କେତେ? ତ ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ ଇନ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା, ଓଡ଼ିଶା ଯେଉଁ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଛି ପିଲାମାନେ, ତ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ସିଟ୍ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ କେତେ? 135, 140, 145, 147। ଦ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ ଇନ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା, ଓଡ଼ିଶା ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ କେତେ? 135, 140, 145 ନା 147? ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯଦି ଆମେ କହିବା ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଯଦି ଆମେ ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସିଟ୍ କହିବା, ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର କେତେ ଆସେ ନା 147। ତ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବା ଦରକାର ପିଲାମାନେ, 147 ଆସେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର 147ଟା ସିଟ୍, 147ଟା ସିଟ୍ ଆସେ ପିଲାମାନେ, ଯଦି କହିବା ଆମେ ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଯଦି ଆମେ ଟୋଟାଲ ସିଟ୍ କଥା କହିବା। ଲିସନ୍, ମୁଁ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ତମକୁ ରଖେ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରି ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଲିଡର ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯଦି ଆମେ କହିବା ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଫାର୍ଷ୍ଟ ପ୍ରି ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଲିଡର ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବ, ଯଦି ତାହେଲେ ଆନ୍ସର ହବ କ'ଣ ନା କୃଷ୍ଣଚନ୍ଦ୍ର ଗଜପତି ଆସନ୍ତି। ତ ଆମେ କହିବା ଫାର୍ଷ୍ଟ ପୋଷ୍ଟ ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଲିଡର ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯଦି ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭର ହରେକୃଷ୍ଣ ମହତାବ ଆସନ୍ତି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଓମେନ୍ ଲିଡର ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ନନ୍ଦିନୀ ଶତପଥୀ ଆସନ୍ତି। ଏଣ୍ଡ ଯଦି ଆମେ କହିବା ଯେକି ଆମେ କହିବା ପିଲାମାନେ ଷ୍ଟ୍ରେଙ୍ଥ ଅଫ୍, ଯଦି କହିବା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯେଉଁଟାକି କ'ଣ ଆସେ ପିଲାମାନେ ନା 147 ଆସେ। ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର, ବୁଝିପାରିଲ, ଭେରି ଗୁଡ଼, ଟେକ୍ସ। ତ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆସିଲା, ହ୍ୱିଚ୍ ଆର୍ଟିକେଲ ଷ୍ଟେଟ୍ସ ଦାଟ୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମିଟିଂ, ଓକେ, ହ୍ୱିଚ୍ ଆର୍ଟିକେଲ ଷ୍ଟେଟ୍ସ ଦାଟ୍ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମିଟିଂ ଅଫ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱିଲ୍ ବିଗିନ୍ ୱିଥ୍ ଦ ଆଡ୍ରେସ୍ ବାଇ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣର, ଓକେ। ତ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆନ୍ସର କହିବେ, କେଉଁ ଆର୍ଟିକେଲଟା ଆମକୁ ସୂଚାଉଛି ନା ପିଲାମାନେ, ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମିଟିଂ ଅଫ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱିଲ୍ ବିଗିନ୍ ୱିଥ୍ ଏ ଆଡ୍ରେସ୍ ବାଇ ଦ ଗଭର୍ଣ୍ଣର। ତ କହିବା ଆମେ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ଆପଣମାନେ କହିବେ ମିଟିଂଟା ନା କାହାର ମାନେ କାହା ବାଇ ଯାଇଥାଏ ବା ତାକୁ ଆଡ୍ରେସ୍ କରନ୍ତି କି ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣର, ତ କେଉଁ ଆର୍ଟିକେଲଟା ଆମକୁ ସୂଚାଉଛି, ତ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର ପିଲାମାନେ। ତ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବା ଦରକାର, କେଉଁ ଆର୍ଟିକେଲଟା ଆମକୁ ସୂଚାଉଛି ନା, ଆପଣ ସମସ୍ତେ କନ୍ସେଣ୍ଟ୍ରେଟ୍ କରିକି ଶୁଣିବେ, କେଉଁ ଆର୍ଟିକେଲଟା ସୂଚାଉଛି ନା 170, ଓକେ, 171, ଠିକ୍ ଅଛି ନା। ତ ସମସ୍ତେ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ତ ଆର୍ଟିକେଲ ଆସିଲେ ମନେ ରଖିବା 176(1), ହେଲା, 171। ଅଲ୍ କ୍ଲିୟର, ବୁଝିପାରିଲ, ୟେସ୍ ଅର୍ ନୋ ପିଲାମାନେ? କ୍ଲିୟର। ଆଣ୍ଡ ଆପଣ ମନେ ରଖିବା ଦରକାର, ଯଦି ଆମେ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଯେଉଁ ମେମ୍ବର ବା ଆମେ କହିବା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲାଇଫ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି, ତ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲିର ଯଦି କୁହାଯାଏ କାର୍ଯ୍ୟକାଳଟା କେତେ ବର୍ଷ ଥାଏ ନା 5 ବର୍ଷ ଥାଏ, ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି 5 ଇୟର୍ସ ପରେ ଆଉଥରେ ଇଲେକ୍ସନ୍ ହୁଏ ପିଲା ନା, ଆଉଥରେ ନୂଆ ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ମେମ୍ବର ମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି, ଆଉଥରେ ନୂଆ ଆସେମ୍ବ୍ଲିକୁ କ୍ରିଏଟ୍ କରନ୍ତି। ଆପଣ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଅଲରେଡ଼ି, ସଚିନ ସାର୍ ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡ଼ାକ କହିଥିବେ, ତମାନେ ପରଫେକ୍ଟଲି ଜାଣିଥିବ ବି ଏଇଟାକୁ, ଓକେ। ଆଣ୍ଡ ମୁଁ ତମାନଙ୍କୁ କହିରଖେ, ତ ଆମେ ଯଦି କହିବା ପିଲାମାନେ, କ୍ଲିୟର ନା, ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆନ୍ସର ହବ 170(61) ହବ। ଡାଉଟ କ୍ଲିୟର, ବୁଝିପାରିଲ, କ୍ଲିୟର। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆସିଲା, କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଆସିଲା, ହ୍ୱିଚ୍ ଅଫ୍ ଦ ଫଲୋଇଂ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଟ୍ରୁ ରିଗାର୍ଡିଂ ଓଡ଼ିଶା ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ବିଲ୍ଡିଂ। ଆଚ୍ଛା, ତ ପିଲାମାନେ ପଚାରିଲା ଏ ଭିତରୁ କେଉଁ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟା କ'ଣ ନା ମାନେ କ'ଣ ଅଛି ନା ଭୁଲ ଅଛି ପିଲାମାନେ, ଏ ଭିତରୁ କେଉଁ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟଟା ଭୁଲ ଅଛି ପଚାରିଲା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଲା, ଦ ନ୍ୟୁ ବିଲ୍ଡିଂ ଅଫ୍ ଦ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ୱାଜ୍ ଇନାଗୁରେଟେଡ୍ ବାଇ ଡକ୍ଟର ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦ। ଆପଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଷ୍ଟେଟ୍ ଲେଜିସ୍ଲେଟିଭ ଆସେମ୍ବ୍ଲି ଯେଉଁ ଅଛି ପିଲାମାନେ, ନ୍ୟୁ ବିଲ୍ଡିଂଟା ଯେଉଁ ଅଛି, ତ ପଚାରିଲା ନ୍ୟୁ ବିଲ୍ଡିଂଟା କାହା ଦ୍ୱାରା ଇନାଗୁରେଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଇଛି ନା ଡକ୍ଟର ରାଜେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରସାଦଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଇନାଗୁରେଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା, ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଲା ଆକୁ ଇନାଗୁରେଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା 1961 ବା 1961 ଇନାଗୁରେଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା ଦେଇଛି। ଥାର୍ଡ ଆପଣଙ୍କୁ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା, ନନ୍ଦିନୀ ଶତପଥୀ ୱାଜ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସିଏମ୍ ଅଫ୍ ଓଡ଼ିଶା ଏଟ୍ ଦ ଟାଇମ୍, ଓକେ, ସେଇ ଟାଇମ୍ ସେଇ ସମୟରେ ଆମେ କହିବା ପିଲାମାନେ ଯିଏକି ନନ୍ଦିନୀ ଶତପଥୀ ସିଏମ୍ ଥିଲେ। ଦେଖନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ,
तो ए भितर आपण को समस्त को कंसंट्रेट करिक सुना दरकार ऑप्शन सी टा राइट मींस कोइबा ऑप्शन डी टा मींस बोथ ए एंड सी गलत अछि मींस बोथ ए एंड सी भूल अछि पिला माने क्लियर ना काहे कि ए एंड सी भूल अछि ना मन रखे दरकार जदि हम कहबा फर्स्ट वुमेन लीडर ऑफ जदि ओडिसा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली असन मन रखे नंदिनी शतपथी असन पिला माने एंड समस्त कंसंट्रेट करिक सुना दरकार यस सेकंड पॉइंट टा ठीक थिला ना कहबे स्टेट असेंबली लीडर बिल्डिंग था 1961 मसीहार इनागुरेट कराइला क्या द्वारा इनागुरेट कराइला ना डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा इनागुरेट कराइला पिला माने एंड से समय चीफ मिनिस्टर किए थे ना बिजु पटनायक जाक आम भूमिपुत्र कौन आप जान रखा दरकार भूमिपुत्र जाक आम बिजु पटनायक आम भूमिपुत्र कौन इंडोनेशियन गवर्नमेंट कौन देता ना बिजु पटनायक भूमिपुत्र पाया भूमिपुत्र आख्या देता एंड से समय बिजु पटनायक जी कौन थे ना आम कहवा चीफ मिनिस्टर थे ओके मुख्यमंत्री थे बिजु पटनायक ऑल क्लियर बुझी पाला तो आंसर कौन ना फर्स्ट स्टेटमेंट भी भूल अच्छी एंड सी नंबर स्टेटमेंट भूल अच्छी मीन आम ए स्टेटमेंट एंड सी स्टेटमेंट भूल अच्छी बट बी स्टेटमेंट बिल्डिंग वाज इनॉग्रेटेड इन 1961 ए स्टेटमेंट करेक्ट अच्छी पे नेक्स्ट क्वेश्चन आसला हु अमंग द फॉलोइंग वाज द फर्स्ट पोस्ट इंडिपेंडेंस स्पीकर ऑफ ओडिशा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली तो ओडिशा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जदि हम कहबा फर्स्ट पोस्ट इंडिपेंडेंस प्री इंडिपेंडेंस न पिला पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस परे तो पोस्ट इंडिपेंडेंस स्पीकर के थे तो मन रखे ओडिशा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली रो पोस्ट इंडिपेंडेंस जदि हम स्पीकर नवा से हो नंदकिशोर दास ओके तो नंदकिशोर दास जे के पोस्ट इंडिपेंडेंस स्पीकर आसन पिला माने डाउट क्लियर बुझी पारलो ये सन न पिला चलो वेरी गुड तो पोस्ट इंडिपेंडेंस स्पीकर आस्ते मन रखे दरकार के आसन ना नंदकिशोर दास डॉट क्लियर बुझी पालो जदि हमें प्री इंडिपेंडेंस स्पीकर जदि कहबा द फर्स्ट प्री इंडिपेंडेंस स्पीकर ऑफ ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली वाज मुकुंद प्रसाद दास तो मनो के मुकुंद प्रसाद दास जकी प्री इंडिपेंडेंस स्पीकर थले पोस्ट इंडिपेंडेंस ले और नंदकिशोर दास असन करंट स्पीकर असले मनो के सूर्य नारायण पात्र असन डॉट क्लियर बुझी पारिले ये सन न पिला मान वेरी गुड नेक्स्ट व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट एन ओडिशा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी ए भितर कोटा ओडिशा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नो इज नॉट ए दला पिला देखो मु बार बार कोची क्वेश्चन उडा बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्चंस टिके कंसंट्रेट करके सुनिबो नोट डाउन भी करबो काना तुम एग्जाम पई बहुत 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 हेल्पफुल होबे क्वेश्चंस ओके तो व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट एन ओडिशा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी ए भितर कोटा ओडिशा रा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नुह ओके कौशल क्रांति दल समता दल विजु जनता दल एंड नेक्स्ट दला ओडिशा कम्युनिस्ट पार्टी हु कैंसर ए भितर कोटा ए भितर कोटा कोई परियो के पिला ने स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नुह जदी कोइबे जदी कोइबे जदी आंसर कोन कोई परियो पिला ने व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट एन ओडिशा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी भितर कोटा ओडिशा स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नुह इज नॉट इज नॉट तो मन रखा दरकार ना ये क्वेश्चन आंसर हम ना समस्त कंसंट्रेट कर दरकार ना समता दल रुह तो मन रखा स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज जब आसे आप मन रखा दरकार स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज तो हम पाला जो कि फास्ट ऑप्शन दला आम कह पाने फास्ट दे जब आम ओडिशा कम्युनिस्ट पार्टी कथा दबा तो ओडिशा कम्युनिस्ट पार्टी गोटे स्टेट पॉलिटिकल पार्टी ना आम ओके विजु जनता दल को आम तो जाना करेन्ट बर्तमान जब आम कह स्टेट पॉलिटिकल पार्टी से विजु जनता दल आसे कौशल क्रांति दल कहला स्टेट पॉलिटिकल पार्टी बट समता दल जोटा कि आसे समता दल स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नुह ओके समता दल स्टेट पॉलिटिकल पार्टी नुह विजु जनता दल हो पार ओडिशा कम्युनिस्ट पार्टी एंड कौशल क्रांति दल हो पार डाउट क्लियर बुझी पाल तो कौशल क्रांति दल जो केकेडी आम कौन पे के फाउंडेड होता ना 2007 रे फाउंडेड होता विजु जनता दल जो आसे विजु पटनायक पे आप मन रखा दरकार जदि आम कहवा विजु पटनायक ना अनुसार विजु पटनायक ना अनुसार विजु जनता दल को पे मैंने बना जाता पे आप सब जान रखा दरकार जब विजु पटनायक ना अनुसार को फाउंडेड कराइला केवे ना 26 December 1997 जोटा कि विजु जनता दल पार्टी मैंने गठन कराइला एंड आम जो कहवा ओडिशा कम्युनिस्ट पार्टी कथ आसे 1990 मसीह कहवा कम्युनिस्ट पार्टी को फाउंडेड कराइला पे ठीक अच्छे पार्टी लीडर किए थे ना अजय राउत जी की पार्टी लीडर थे डाउट क्लियर बुझी पारे तो ये क्वेश्चन आप एग्जाम आसी पारे ठीक अच्छे वेरी गुड बहुत बढ़िया नेक्स्ट तो क्वेश्चन आसला अकॉर्डिंग टू द व्हिच आर्टिकल अकॉर्डिंग टू द व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल्स देर शाल बी गवर्नर फॉर ईच स्टेट ऑफ इंडिया तो जो इंडिया में जो कह पे गवर्नर गुड़ा सब जगह स्टेट पे गवर्नर था कौ आर्टिकल पे गवर्नर आर्टिकल कहपर पे ना कौ आर्टिकल आमको सूचौ जोटा कि सब स्टेट गुड़ाक गोटे गोटे गवर्नर रुहत कौ आर्टिकल आमको सूचौ आर्टिकल 152 आर्टिकल 153 आर्टिकल 156 आर्टिकल 171 हु कैन से जल्दी आंसर कहे जल्दी आंसर कहे जल्दी कहे तो अकॉर्डिंग टू व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल्स देयर शैल बी ए गवर्नर फॉर ईच स्टेट ऑफ इंडिया तो कौ आर्टिकल सूचौ पे गवर्नर सब जगह स्टेट गवर्नर रहा कौ आर्टिकल आमको सूचौ कैन से तो मन रखा दरकार आर्टिकल जब आसे तो समस्त कनसेंट्रेट करके सुना दरकार अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 153 तो
तो आर्टिकल 153 आमको कौन सूचाउछि देयर शल बी ए गवर्नर फॉर ईच स्टेट ऑफ इंडिया तो प्रति स्टेट गुडा गोटे गवर्नर रहिबे को आर्टिकल आमको सूचाउछि बा को आर्टिकल आमको इंडिकेट बा को आर्टिकल वाइज गवर्नर रहिबे प्रति स्टेट रे आर्टिकल 153 एंड मन रखियो अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 155 ऑलरेडी सर कहिथिबे भी 155 आर्टिकल कोन कहउछि ना अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर बाय प्रेसिडेंट ओके प्रेसिडेंट कोन करंती ना गवर्नर को अपॉइंट करंती अंडर व्हिच आर्टिकल अंडर 155 आर्टिकल डाउट क्लियर तो बुझी पारल 153 आर्टिकल दा स्टेट गवर्नर स्टेट कोडा कर गवर्नर रहबे एंड 155 आर्टिकल दा कोन ना प्रेसिडेंट कोन करबे ना गवर्नर को अपॉइंट करबे जे कि 155 नंबर आर्टिकल आसे डाउट क्लियर बुझी पारिलो ये सब न पिला माने चलो वेरी गुड बहुत बड़ा नेक्स्ट क्वेश्चन आसला व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर्टिकल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद द अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर एबे जस्ट कहली गवर्नर अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करंती एंड को आर्टिकल वाइज गवर्नर को अपॉइंट करंती प्रेसिडेंट अंडर आर्टिकल 155 एबे जस्ट हम डिस्कशन करले 155 तम आर्टिकल वाइज कोन करा जाने प्रेसिडेंट का अपॉइंट करते ना गवर्नर को अपॉइंट करंती स्टेट रे ओके वेरी गुड बहुत बड़ा नेक्स्ट Who appointed the member of Odisha State Public Service Commission? देखो UPSC रो मेंबर को अपॉइंट करो देखिए ना प्रेसिडेंट ताले जो UPSC रो मेंबर को की अपॉइंट करेंगे obviously क्वेश्चन आंसर करना होगा अपना गवर्नर राइट आंसर होगा ला गवर्नर अपॉइंट्स द मेंबर्स ऑफ द ओडिशा स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन तो ओडिशा स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन रो मेंबर को की अपॉइंट करंती ना गवर्नर अपॉइंट करंती गवर्नर हमर वर्तमान के ओछंती ना अपन समस्त कंसंट्रेट करबी सेटा देखो गणेश लाल ओछंती मते कहि परियो कि OPSC चेयरमैन के ओछंती जो आंसर करबे OPSC चेयरमैन वर्तमान के ओछंती कमेंट सेक्शन आंसर करबे OPSC रो करंट चेयरमैन के ओछंती फटाफट कमेंट सेक्शन अपन आनो आंसर मु देखिबी एंड मते समस्त कमेंट सेक्शन रे क्वेश्चन आंसर करबे OPSC रो वर्तमान करंट चेयरमैन के ओछंती नेक्स्ट तो क्वेश्चन आसला हु वाज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ ओडिशा ओडिशा जदि हम फर्स्ट गवर्नर नबा त मन रखिबो सर जॉन ऑस्टिन हुबाक ला सर जॉन ऑस्टिन हुबाक जे कि कोन छथि नामे फर्स्ट गवर्नर ऑफ ओडिशा कहबो ओडिशा जदि फर्स्ट गवर्नर आसले कि होबो ना सर जॉन ऑस्टिन हुबाक जे कि कोन ना फर्स्ट गवर्नर आसथि ओडिशा रो नेक्स्ट जदि कहबा हु वाज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिपेंडेंट ओडिशा तो इंडिपेंडेंट ओडिशा रा फर्स्ट गवर्नर आसले मन रखा दरकार इंडिपेंडेंट ओडिशा जे हम फर्स्ट गवर्नर नबा तो मन रखा दरकार से ओसुत बिलाने डॉक्टर कैलाशनाथ काटुजु तो डॉक्टर कैलाशनाथ काटुजु जे के फर्स्ट गवर्नर ऑफ इंडिपेंडेंट ओडिशा ओके नेक्स्ट हम जदि कहबा क्लियर हु वाज द फर्स्ट इंडियन गवर्नर ऑफ ओडिशा जदि कहबा फर्स्ट इंडियन गवर्नर ऑफ ओडिशा आसले मन रखा दरकार से ओसुत बिलाने ना चांदुला माधव मन रखा बिलाने चांदुला माधवलाल त्रिवेदी इज द फर्स्ट इंडियन गवर्नर ऑफ ओडिशा हला फर्स्ट इंडियन गवर्नर ऑफ ओडिशा असले मन रखा चांदुला माधवलाल त्रिवेदी असंदी ओके वेरी गुड नेक्स्ट तो क्वेश्चन असला हु वाज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ ओडिशा प्रोविंस इन ब्रिटिश इंडिया तो ब्रिटिश जतला में ब्रिटिश रो राजनीति चलथिला पिला माने ब्रिटिश रो जतला राजनीति थिला ओडिसा खंड रे बा ओडिसा उपखंड रे पिला माने अपन कह परे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर के पोंडि थिले हु वाज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर मन रखा दरकार यस पिला माने तमे कह सर अपन क्वेश्चन को भूल रे कोन टाइप कर दिसन ओडिसा रे कोन प्राइम मिनिस्टर छै नै पिला माने फर्स्ट चीफ मिनिस्टर को ओडिशा रे कोन कहत ना प्राइम मिनिस्टर को कहत तो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर को ओडिशा आसले समस्त कंसंट्रेट करिक सुना दरकार फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर को ओडिशा आसले मतलब कृष्णचंद्र गजपति जे के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर आसंती ओडिशा रो हला फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ ओडिशा जे के हम कहबा प्लान कृष्णचंद्र गजपति आसंती जे के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ ओडिशा नेक्स्ट हु वाज द फर्स्ट ओडिशा चीफ मिनिस्टर तो अपन मन रखत फर्स्ट ओडिशा चीफ मिनिस्टर वर्तमान फर्स्ट चीफ मिनिस्टर के पोंडैथिले ना हरेकृष्ण महताब अपन सब जान दिखत हरेकृष्ण महताब होछंती फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ ओडिशा ओडिशा जे हम फर्स्ट सीएम को धन्यवाद तो हरेकृष्ण महताब जे के फर्स्ट सीएम ऑफ ओडिशा आसंती तो फर्स्ट सीएम ऑफ ओडिशा आसले मन रखियो से होछन हरेकृष्ण महताब जे के फर्स्ट सीएम ऑफ ओडिशा आसंती फर्स्ट सीएम ऑफ ओडिशा आसले मन रखा दरकार कि ना हरेकृष्ण महताब आसंती नेक्स्ट तो क्वेश्चन आसला हु वाज द फर्स्ट लेडी सीएम ऑफ ओडिशा तो मु तुम मानु कहितली फर्स्ट लेडी चीफ मिनिस्टर जदि आसले मन रखा दरकार तो फर्स्ट लेडी सीएम ऑफ ओडिशा आसले मन रखा दरकार फर्स्ट लेडी सीएम आसले कोन पिला ना फर्स्ट लेडी सीएम ऑफ ओडिशा आसले मन रखा तुम सब जानिछो श्रीमती नंदिनी शतपथी जे के फर्स्ट लेडी सीएम ऑफ ओडिशा आसंती ओके एंड समस्त कंसंट्रेट करके नंदिनी शतपथी को मध्य मन रखिबो अच्छा जदि क्वेश्चन आसला हु हैड बीन द लॉन्गेस्ट सर्विंग सीएम ऑफ ओडिशा ओडिशा रो लॉन्गेस्ट सर्विंग सीएम के लॉन्गेस्ट सर्विंग जार के कार्यकाल माने सबटु अधिक वर्ष थिला कोई पर लॉन्गेस्ट सर्विंग सीएम के तो समस्त कंसंट्रेट करके सुना दरकार हम नवीन भाईना जे की लॉन्गेस्ट सर्विंग चीफ मिनिस्टर आसंदी पिला माने तो नवीन पटनायक जे की लॉन्गेस्ट सर्विंग सीएम आसंदी ओडिसा रो ठीक अछि वेरी गुड बहुत बड़ा हाउ मेनी टाइम्स हैड बीन प्रेसिडेंट रूल इन ओडिसा तो कोई पर पिला माने ना प्रेसिडेंट रूल टा केते थरो ओडिसा रे इंप्लीमेंट हेतला ओडिसा रे प्रेसिडेंट रूल टा केबे इंप्लीमेंट केते थरो पिला माने ओडिसा प्रेसिडेंट रूल टा ओडिसा लागू करा जायतला प्रेसिडेंट रूल जदि कहबे ओडिसा रे केते थरो प्रेसिडेंट रूल को लागू करा जायतला जदि कहबे तो प्रेसिडेंट रूल टा केते थरो ओडिसा लागू करा जायतला पिला माने तमन रखा दरकार ओडिसा रे 6 थरो ओके
क्लियर। तो ओडिशा केते थोर प्रेसिडेंट रूल को लागू कराइतला ना 6 थोर, 6 टाइम्स देयर हैड बीन प्रेसिडेंट रूल इन ओडिशा। तो ओडिशा रे केते थोर प्रेसिडेंट रूल को लागू कराइतला, तो 8 टाइम्स होबनी बाबा, 6 टाइम्स प्रेसिडेंट रूल को लागू कराइतला। ओके, हाउ मेनी टाइम्स श्रीमती नंदिनी शतपथी हैड बीन द चीफ मिनिस्टर ऑफ ओडिशा। तो केते थोर नंदिनी शतपथी सीएम हेथिले ओडिशा रो, तो मन रखे दरकार केते थोर ओडिशा रो सीएम हेछ नंदिनी शतपथी ना नंदिनी शतपथी 2 टाइम्स दुई थोर ओडिशा रो सीएम हेछला, तो आंसर मन रखे दरकार। तो 2 टाइम्स से कि नंदिनी शतपथी हमर कोन होबे ना 2 टाइम्स से कि सीएम हेथिले ओडिशा रो हला, तो मन रखे दरकार 2 टाइम्स। क्लियर। नेक्स्ट, व्हिच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट ए इंस्टीट्यूशन हेडेड बाय द ओडिशा स्टेट एग्जीक्यूटिव। ओके क्लियर। तो क्वेश्चन आसला which among the following is not the institution headed by the Odisha state executive, state vigilance director, state election commission, state human rights commission and district session court। So ek question answer kon hob apan kor na d option right answer of institution that help the Odisha government to execute its power are as follows। So obviously answer kon hob na answer hob apan kor na state district court। Okay, to answer hob apan kor d option the right answer hob jare ke me district session court right answer hob d option right answer। Very good, very good, bahut badhiya। Next, clear। Acha, तो क्वेश्चन आसला ओपीएससी ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन टा केबे कॉन्स्टिट्यूट हेतला, ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन टा केबे कॉन्स्टिट्यूट हेतला, ओके से ओडिशा व्हेन वाज ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन कॉन्स्टिट्यूटेड, ओपीएससी केबे कॉन्स्टिट्यूट हेतला, ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन कॉन्स्टिट्यूटेड, ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन टा केबे कॉन्स्टिट्यूट हेतला, हु कैन से 11th नवंबर 1947, 1st एप्रिल 1949, 21 अक्टूबर 1936, 1st मार्च। ठीक अछि, क्लियर। तो कोई बोली पिला ओपीसी टा केबे फाउंडेड हिला, ओपीसी जल्दी कहबे, सॉरी पिला ओपीसी केबे फाउंडेड हिला कोई परबो, तो ओपीसी असले कंसंट्रेट करके सुना दकर, तो 1st एप्रिल 1949। ओके, तो ओडिशा पब्लिक सर्विस कमिशन वाज कॉन्स्टिट्यूटेड ऑन 1st एप्रिल 1949। तो 1949 मसेर 1st एप्रिल 1949 रे कोन हिला ओपीसी रा कॉन्स्टिट्यूट हिला पिला, डाउट क्लियर, बुझी परिलो। तो 1st एप्रिल 1949 रे ओपीसी कॉन्स्टिट्यूट हिला, वेरी गुड। सत्यजित महांती जी के कौन अच्छा ओपीएससी हेड अच्छा, वेरी गुड, सत्यजित महांती जी के ओपीएससी रो हेड अच्छा। नेक्स्ट, अच्छा, तो क्वेश्चन दला कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट ओडिशा, ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली इज ए बाइकमरल स्टेट लेजिस्लेचर। नेक्स्ट, द सीट ऑफ ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली इज एट भुवनेश्वर। कोई परियो कि जल्दी आंसर कहतु। तो क्वेश्चन कौन दला ना फास्ट दला कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट ओडिशा, इधर भीतर को स्टेटमेंट करेक्ट अछि। फर्स्ट ऑप्शन दला द ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली इज ए बाइकमरल स्टेट लेजिस्लेचर, एंड नेक्स्ट दला पिलाने स्टेट ऑफ ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली इज एट भुवनेश्वर। तो आंसर कोन आपन को ना बी ऑप्शन रा राइट आंसर हबो, ना जडा कि आमे जानि रखे दरकार, काहे कि हमर ओडिशा स्टेट लेजिस्लेचर होछन पिलाने हमर यूनिक एमरल, हमर बाइकमरल नुहो, मींस फर्स्ट ता गलत अछि, फर्स्ट ता भूल अछि, नेक्स्ट ता ठीक अछि। नेक्स्ट होछि पिलाने ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली को जगह अछि ना भुवनेश्वर अछि हला, द सीट ऑफ ओडिशा लेजिस्लेटिव असेंबली इज एट भुवनेश्वर, मींस आपन को बी ऑप्शन नाइ करेक्ट आंसर अछि, डाउट क्लियर, बुझि पाललो, क्लियर, बुझिले ना बुझिले पिला माने ये सुन नो। तो आमर जो स्टेट लेजिस्लेटर टा होचे आमर यूनिक कैमरल, तो एडी कोन दला पिला माने ना इ दला बाई कैमरल स्टेट लेजिस्लेचर, फर्स्ट ता गलत रहला, फर्स्ट ता भूल रहला, तो सेकंड ता ठीक होचना, तो सेकंड ता असला स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली रो सीट ता को जगह भुवनेश्वर, तो ऑब्वियसली सेकंड ता राइट आंसर हबो, ऑल क्लियर, वेरी गुड। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन असला कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट अबाउट क्वालिफिकेशन टू बी द मेंबर ऑफ ओडिशा स्टेट लेजिस्लेचर। जने हमें मेंबर ऑफ हमें कोन करबा ना ओडिशा स्टेट लेजिस्लेचर जदि जने मेंबर हो पई चाहू छी, तले क्वालिफिकेशन ता कोन रहबा, तो फर्स्ट क्वालिफिकेशन दला ए पर्सन शुड नॉट बी लेस देन 25 इयर्स एज। जे जो लोक जे कि स्टेट लेजिस्लेचर मेंबर हो पई जाउछ ताको 25 वर्ष रु कम एज हेइ नथिबा दरकार, मींस कोन 25 वर्ष रु अधिक एज हेइतिबा दरकार, ही एंड सी शुड बी ए सिटीजन ऑफ ओडिशा। तो कोन हो पिला माने ना बोथ दीटा को ऑप्शन आपण कोन हो ना करेक्ट आंसर हो ना पिला माने, तो समस्त कंसंट्रेट करिक सुना दरकार पिला माने। तो कोन हो आंसर ना आपण मन रखे दरकार पिला माने,
ना एटा ही करेक्ट हम कहीं सिटीजन अफ इंडिया होता दरकार एंड तार 25 वर्ष कम बयस दरकार मीन 25 वर्ष अधिक दरकार एंड एंड जी जो क्वालिफिकेशन जहाँ भी रोचे लॉ पार्लियामेंट द्वारा जहाँ भी जी क्वालिफिकेशन से क्वालिफिकेशन रही है दरकार तो आंसर कौन हम बहुत हम पाने ना सिटीजन अफ इंडिया हम सिटीजन अफ ओडिशा ना सिटीजन अफ इंडिया हो पार बी सिटीजन अफ इंडिया ओके आंसर कौन हम आप ऑप्शन राइट आंसर हम है ठीक अच्छे क्लियर बुझिले ना ओनली वन ही हम राइट आंसर ओनली वन राइट आंसर हो पार ऑल क्लियर की बुझीपारे कि पाने तो ओनली वन टा राइट आंसर हम ठीक अच्छे किसी असुविधा ना ओके तो देखते पाने जोटा कि आम आज स्टेट लेजिस्लेचर पर किसी इंपोर्टेंट क्वेश्चन रखी थी एंड ता सहित किसी इंपोर्टेंट सिंगल लाइन क्वेश्चन रखी टी कनसेट करके शुणा आप क्वेश्चन बनी पाए एक्जाम ओडिशा को केवे ओडिशा को स्वतंत्र राज्यर मान्यता के फास्ट एप्रिल है फास्ट एप्रिल 1936 जोटा कि कौन ओडिशा स्वतंत्र राज्यर मान्यता मिले कैपिटल आसे भुवनेश्वर आसे ऑफिशियल लैंग्वेज आसे मन के ओडिया इंग्लीश आसे तो इंग्लीश टा जदि हम कह ओडिया टा केबे ऑफिशियल लैंग्वेज हला 1954 रे ओडिया टा ऑफिशियल लैंग्वेज हला 2014 रे ओडिशा को ओडिया टा को गुटे क्लासिकल लैंग्वेज रे मान्यता मिलिथला पला आपन सब जानि छथि जियोग्राफिकल एरिया जानि छम कहबा दरकार नै फॉरेस्ट कवर तो ओडिशा रे केते परसेंटेज रो फॉरेस्ट होछि ना 37.3% रो 3% रो फॉरेस्ट होछि स्टेट डेंस ओडिशा जो स्टेट डेंस ओडिशा से एंड 8th लार्जेस्ट स्टेट बाय एरिया एंड 11th लार्जेस्ट स्टेट बाय पॉपुलेशन आपन सब जानि छथि एंड एडमिनिस्ट्रेशन कथा जो देखा ओडिया आसे तो लैंग्वेज आसे ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश ओडिया आसे पे एंड डिविजन आसे ब्रह्मपुर कटक एंड सबलपुर डिविजन आसे डिस्ट्रिक्ट आसे मन रखा दरकार जो आम 30 डिस्ट्रिक्ट अच्छे लोकसभा सीट आसे 21 आसे राज्यसभा सीट आसे मन रखे 10 आसे विधानसभा सीट आसे 147 आसे ओडिशा लेजिस्लेचर हो यूनिक कैमरल आप सब जानते एंड स्टेट हाईकोर्ट को जगह अच्छे कटक ओके तो मन रखा दरकार जब अच्छा कहल ओडिशार कैपिटालटा केवे कटक रु भुवनेश्वर को सिफ्ट होता है ना 1948 सरी पे येस 1948 कौन होता है कटक कैपिटालटा भुवनेश्वर को सिफ्ट होता है पे कटक टू ओके क्लीयर कटक टू भुवनेश्वर को केवे सिफ्ट होता 1948 रे सिफ्ट होता है पे नेक्स्ट मैंने समस्त कनसेट्रेट करके शुणा दरकार जब कह फास्ट सीएम तो मन रखा दरकार फास्ट सीएम आसने मन रखे कृष्णचंद्र गजपति आसती फास्ट चीफ मिनिस्टर जब आफ्टर इंडिपेंडेंस हरेकृष्ण महताब आसती फास्ट जब कह ओमेन सीएम आसने मन रखा दरकार नंदिनी शतपथी आसती फास्ट जब गवर्नर आसला मन रखे बिफोर इंडिपेंडेंस आसने मन रखिए जॉन ऑस्टिन हुबाक आसती एंड आफ्टर इंडिपेंडेंस कैलाशनाथ काटुजू आसती सेंट्रल मिनिस्टर आसने मन रखे हरेकृष्ण महताब आसती चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ओडिशा जे कि कौन ना चीफ जस्टिस ओडिशा जन एमिनेंट पर्सन जी चीफ जस्टिस होते सुप्रीम कोर्ट से हो रंगनाथ मिश्र फास्ट ओमेन कमिशनर आसे रानू मिश्र फास्ट जब ओमेन मिनिस्टर आसने मन रखे बसंती मंजूरी देवी बसंत मंजूर देवी एंड फास्ट ओमेन एमएलए आसे सारला देवी आसती एंड फास्ट ओमेन आईपीएस ऑफिसर आसने मन रखे पे सौम्या मिश्र जो कि फास्ट ओमेन आईपीएस ऑफिसर आस सौम्या मिश्र आसती डाउट क्लियर नेक्स्ट तो किसी इंपोर्टेंट क्वेश्चन कौन कनसेट्रेट करके शुण कहीं बहुत सारा क्वेश्चन आपंप सहित मुझे डिस्कसन करी फास्ट ओमेन आईएएस ओडिशा आसने मन रखे प्रज्ञा परमिता दास आसती फास्ट ओमेन नोबेलिस्ट कुंतला कुमारी सावत फास्ट ओडिया जब आम कह लोकसभा स्पीकर रवि रॉय आसती डिस्कसन करें आम ऑटोबायोग्राफी फास्ट लिखी थे कि ना फकीरमोहन सेनापति फास्ट एयर मार्शल कह सरोज जेना आसती फास्ट सिनेमा हॉल आसने मन रखे कह सीताराम विलास टॉकीज ब्रह्मपुर अच्छे पे फास्ट सिनेमा हॉल फास्ट कलर ओडिया फिल्म गप हेल्ले भी सत फास्ट न्यूजपेपर उत्कल दीपिका फास्ट प्रिंटिंग प्रेस उत्कल प्रिंटिंग प्रेस एंड फास्ट रिवर डैम आसने मन हीराकूद एंड फास्ट जब डेली न्यूजपेपर आसने मन रखे दैनिक आशा जो कि फास्ट डेली न्यूजपेपर आसे डाउट क्लियर बुझीपारे नेक्स्ट कनसेट्रेट करके शुण फास्ट मेडिकल कॉलेज आसने मन रखियो श्रीरामचंद्र भंज मेडिकल कॉलेज जो फास्ट मेडिकल कॉलेज आसे फास्ट इंजीनियरिंग कॉलेज आसने मन रखा दरकार कॉलेज ऑफ यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग जो आम कह बुर्ला फास्ट प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज ओडिशा इंजीनियरिंग कॉलेज जो कि ओईसी आम कौन पे फास्ट प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज फास्ट ओडिया पोएट जो आम कौन सारा दास जी कौन ओडिया पोएट को आसे फास्ट जब आम कह माउंट एवरेस्ट किए चढ़ी चेतन साहू चढ़ी थे फास्ट अर्जुन आवाड़ी मीनती महापात्र कदापि भूलिगे पे फास्ट ओडिया पुलिस कमिशनर श्रीकृष्ण महापात्र फास्ट ओडिया पद्मभूषण आवाड़ी प्राणकृष्ण बडीजा एंड आम जब कह फास्ट ओडिया पद्मश्री आवाड़ी लक्ष्मी नारायण साहू आपड़ा समस्त कनसेट्रेट कर शुणा दरकार फास्ट डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसने मन रखे जतींद्रनाथ महांती आसती फास्ट जब आम कह आईसीएस ऑफिसर नीलमणि सेनापति आसती पे एंड फास्ट जब भारत रत्न आवाड़ी किए ना भिबी गिरी जे फास्ट भारत रत्न आवाड़ी जी हूँ भिबी गिरी पे लंगेस्ट जब कथा ना लंगेस्ट एंड लार्जेस्ट कथ ना फास्ट जब आम कह लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट जब आम कह एरिया वाइज मयूरभंज आसे स्मलेस्ट डिस्ट्रिक्ट एरिया वाइज जगत सिंहपुर आसे पपुलेसन वाइज आसने मन रखे गंजाम आसे पपुलेसन वाइज स्मलेस्ट डिस्ट्रिक्ट आसने मन रखे जो कि कौन आसे देवगढ़ आसे जब लार्जेस्ट बुक जब कह लार्जेस्ट फेयर आसने मन रखे कटक जो बालीयात्रा फेयर आसे लार्जेस्ट लेक चिलिका जो कि आम कह लार्जेस्ट लेक जब आम कह ब्राकिस आसे चिलिका ओके नेक्स्ट कह लार्जेस्ट व्वाटर जो व्टरफल आसे बरई पा जानते तो मैंने हट स्प्रिंग आसने मन रखिए जो कि बाघमारी हट स्प्रिंग आसे लार्जेस्ट पार्क जो आसा एकाम्र कानन आसे
लार्जेस्ट पोर्ट आसे मन के पारादीप पोर्ट आसे, लार्जेस्ट म्यूजियम आसे जयदेव स्टेट म्यूजियम भुवनेश्वर लार्जेस्ट म्यूजियम आसे, लार्जेस्ट पिलग्रिम सेंटर आसे पुरी आसे, लार्जेस्ट रेलवे स्टेशन रेलवे प्लाटफर्म भुवनेश्वर रेलवे प्लाटफर्म, लार्जेस्ट रेलवे जंक्शन आसे मन के खोर्धा रोड जंक्शन आसे, लार्जेस्ट एयरपोर्ट बिजु पटनायक एयरपोर्ट, लार्जेस्ट फोर्ट बारावती पोर्ट एंड लार्जेस्ट लाइब्रेरी हरेकृष्ण महताब स्टेट लाइब्रेरी आपण सब जाणी रखा दरकार भी हरेकृष्ण महताब स्टेट लाइब्रेरी होती लार्जेस्ट लाइब्रेरी। नेक्स्ट मुझे भी लार्जेस्ट टाउन कटक टाउन आसे, लार्जेस्ट टेम्पल श्री जगन्नाथ टेम्पल जोड़ा व्हाइट पगोड़ा कौन, लार्जेस्ट जो कह स्टाडियम बारवाटी स्टाडियम आसे, लार्जेस्ट मिसाइल लॉन्चिंग सेंटर चांदीपुर जानते समस्त, लार्जेस्ट माइन तालचेर गोल्ड माइन, लार्जेस्ट पॉपुलेटेड सिटी आसने मन रखा भुवनेश्वर आसे, लार्जेस्ट रेसिडेंटल एरिया चंद्रशेखरपुर भुवनेश्वर आसे, लार्जेस्ट जू आसने मन नंदनकानन जू आसे, लार्जेस्ट रिवर आसने मन महानदी रिवर, लार्जेस्ट जो कह हाइस्ट माउंटेन पिक मन देवमाली जो हाइस्ट माउंटेन पिक आसे, स्टेट एनिमल आसे संबर डीर आसे, स्टेट बार्ड आसे मन इंडियन रोलर आसे, स्टेट फ्लावर आसे अशोक आसे, स्टेट ट्री आसे मन अश्वस्थ जो स्टेट ट्री आसे। डाउट क्लियर बुझीपारे ये पे बहुत सारा क्वेश्चन आपके आसती सिंगल लाइन रहा जोटा कि कहीं आप क्लासेस अटेंड कर मीनस आपके से जो पर्सनाल साटिसफेक्शन आसा दरकार ये मुझे जी क्लासेस आज अटेंड कली जी समय मुझे सारे समय आज फायदा पाइली जो कन्फिडेन्स मन भर आसा पड़ो यो साटिसफेक्शन मन भर आसा दरकार पे इंपोर्टेंट क्वेश्चन जोड़ा कि एक्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन ही मो सेशन में डिस्कशन करुच्ची कहीं जो क्वेश्चन इंपोर्टेंट रोक से क्वेश्चन मो सेशन में डिस्कशन हम पाला ओके एंड एसओ बेच आडा स्टोर अवेलेबल अच्छे आपड़ा जो चाहते एसओ बेच कंट्रोल करने प्रोमो कोड यूज करने जमा भूल Y281 हो प्रोमो कोड तो Y281 प्रोमो कोड यूज कर एसओ बेच कंट्रोल करेंगे ओएसएससी सीजीएल बेच कंट्रोल करने आपके प्रोमो कोड अच्छे Y281 एंड प्रथम बेच मे अवेलेबल अच्छे तो प्रथम बेच को आप एनरोल करेंगे पाने एंड अपकमिंग एंड अनगोइंग कोर्सेस जी अच्छी पे ठीक अच्छी अपकमिंग कोर्सेस एंड अनगोइंग कोर्सेस जितकि हमारे चली सब जगह ओडिया स्टेट एक्जाम महापैक पाए सहित टेस्ट सीरीज पाए इ बुक्स पाए सब पाए ओडिया स्टेट एक्जाम महापैक Y281 आपको केवल प्रोमो कोड यूज करा Y281 प्रोमो कोड एंड प्रोमो कोड यूज कर ओडिया स्टेट एक्जाम महापैक कंट्रोल करेंगे एंड ओपीएस सब बेस्ट बुक पे सब बेस्ट बुक जब कह ओपीएस रही ओपीएस एएसओ तो ये बुक को एनरोल करने पे प्रोमो कोड यूज कर Y281S को यूज कर बुक को एनरोल कर सब बेस्ट बुक कह एंड बुक उपरे फ्लाट 22% डिस्काउंट अच्छे 307 आप बुक को पाइबे जब मो प्रोमो कोड यूज करेंगे Y281S ओके एंड प्रिपेरेशन फॉर सिलेक्शन एंड फ्लाट 17% डिस्काउंट जो प्रोमो कोड यूज करेंगे Y281 आपको 17% डिस्काउंट मिले एंड ठीक 4 आसि आपाई इंपोर्टेंट ओडिशा रही आज आज क्वेश्चन नहीं आसी ओडिशा जिकर क्वेश्चन नहीं आसवि एंड आशा करी समस्त ओडिशा जिकर सेशन को अटेंड करेंगे ठीक 4 पे आउ थे धमाकेदार क्वेश्चन नहीं आस डिस्कशन करेंगे जो मैंने लाइक कर लाइक कर दिव्य पे ठीक अच्छे टी लाइक कर दिव्य आपको भल पाइबा टी दि एंड ठीक 4 भी जॉइन कर आज धमाकेदार क्वेश्चन सेशन में थैंक यू एवरीवन हैव ए ग्रेट डे ठीक अच्छे थैंक यू